ये कहानी है एक घने जंगल की, जहाँ पेड़ों की छांव में जानवर चैन से रहते थे। वहीं रहता था एक छोटा सा हाथी का बच्चा गजू, भोला, मासूम और हमेशा जिज्ञासु। और दूसरी तरफ उसी जंगल का राजा था शेरू, बड़ा और बलशाली शेर। गजू हर चीज को जानना चाहता था। वो कभी पेड़ों से बात करता, कभी नदी से, कभी तितलियों के पीछे भागता। लेकिन जंगल के जानवर उसे अक्सर डांटते। गजू, तू बहुत सवाल पूछता है। गजू हंसता और कहता, अगर मैं नहीं पूछूंगा तो सीखूंगा कैसे। एक दिन गजू नदी किनारे खेल रहा था, तभी झाड़ियों में कुछ हलचल हुई। वो डर गया। धीरे धीरे झाड़ी से निकलकर सामने आया शेरू। शेरू गरजा, कौन है यहाँ? गजू कांप गया, बोला, मैं गजू हूँ, हाथी का बच्चा। मैं बस पानी पीने आया था। शेरू ने हंसकर कहा, छोटे, डर मत, मैं पेट भर के खा चुका हूँ। गजू ने थोड़ी हिम्मत जुटाई और कहा, राजा साहब, क्या आपसे एक सवाल पूछ सकता हूँ? शेरू ने आश्चर्य से कहा, सवाल मुझसे? गजू बोला, आप हमेशा अकेले क्यों रहते हैं? शेरू चुप हो गया। उसकी आंखों में कुछ गहराई थी, क्योंकि ताकतवर होने के बाद सब साथ छोड़ देते हैं। गजू को वो जवाब समझ नहीं आया, लेकिन उसके मन में शेर के लिए आदर जग गया। कुछ दिन बीते। एक रात जंगल में बहुत तेज तूफान आया। पेड़ गिरने लगे, बिजली चमकने लगी। गजू अपनी माँ से बिछड़ गया। बारिश में कांपता हुआ गजू जंगल में भटकने लगा। कांटों में उसका पैर फंस गया और वो जोर जोर से रोने लगा। माँ, माँ, कोई है क्या? तभी दूर से किसी की दहाड़ गूंजी। वो शेरू था। उसने देखा छोटा गजू फंसा हुआ है। शेरू ने पेड़ के तने को अपने पंजों से खींचा और गजू को बाहर निकाला। गजू कांप रहा था। शेरू ने कहा, अब डर मत छोटे, तू सुरक्षित है। गजू ने धीमे से पूछा, आप भी तो भीग रहे हैं, आपको ठंड नहीं लग रही? शेरू मुस्कुरा दिया, राजा को ठंड नहीं लगती छोटे। उस रात दोनों एक गुफा में शरण लिए रहे। गजू शेर के पास सिमट गया और पहली बार जंगल का राजा किसी के साथ चैन से सोया। सुबह जब सूरज निकला तो गजू की माँ अपने बेटे को ढूंढती हुई आई। वो शेर को देखकर डर गई। मेरा बेटा छोड़ दो, वो चिल्लाई। शेरू पीछे हटा। डरो मत, मैंने तुम्हारे बच्चे की जान बचाई है। हाथियों का झुंड आ गया। सबने शेरू को घेर लिया। गजू दौड़कर बोला, रुको, शेरू ने मुझे नहीं खाया, उसने मेरी मदद की है। झुंड रुक गया। गजू ने सबको बताया कि कैसे शेरू ने उसकी जान बचाई। सबके दिल में शेरू के लिए इज्जत बढ़ गई। कुछ दिन बाद जंगल में इंसानों का झुंड आया, बंदूकें लिए हुए। शिकारी, जानवरों में भगदड़ मच गई। शेरू ने देखा कि शिकारी नदी के किनारे जाल बिछा रहे हैं। उधर गजू और उसकी माँ वहीं की तरफ जा रहे थे। शेरू ने पूरी ताकत से दहाड़ लगाई। पूरा जंगल गूंज उठा। शिकारी डरकर भागने लगे, लेकिन एक ने गोली चला दी। गोली शेरू के पैर में लगी। गजू भाग कर आया, बोला, शेरू, आपको कुछ नहीं होगा, मैं हूं ना। गजू ने अपनी सूंड से शेरू को सहारा दिया और उसे जंगल के भीतर ले गया। बाकी जानवरों ने शेरू का इलाज किया। कुछ हफ्तों बाद वो फिर खड़ा हो गया। अब शेरू और गजू पूरे जंगल में दोस्ती का प्रतीक बन गए थे। कभी गजू शेर के साथ शिकार देखने जाता, कभी शेरू गजू को सिखाता। सच्चा राजा वो नहीं जो ताकत से जीते, बल्कि वो जो अपने दिल से सबको अपना ले। गजू मुस्कुराकर कहता, तो फिर आप सबसे बड़े राजा हैं शेरू। सालों बाद गजू बड़ा होकर जंगल का संरक्षक बन गया। शेरू बूढ़ा हो गया था। एक दिन शेरू ने कहा, गजू, अब जंगल तेरे हवाले है। गजू की आंखें नम थीं। आप हमेशा मेरे दिल में रहेंगे शेरू। कहते हैं दोस्ती उम्र, जात या रूप नहीं देखती। एक शेर और हाथी के बच्चे ने ये साबित कर दिया कि दिल बड़ा हो तो हर डर छोटा हो जाता है।